Good evening, everyone. Welcome back to the weekly webinar cum training session of Rajlakshmi Solutions Private Limited. On behalf of Rajlakshmi team, I would like to welcome all the attendees here. I am Anagha, representing Rajlakshmi Solutions Private Limited. So today we are going to talk about the outstanding management in Tally Prime. So before moving ahead to today's topic, let's take a small introduction of Rajlakshmi Solutions. So we are into the multiple segments, that is sales, services, solutions, implementations and developments. So we are also into the multiple softwares, that is Tally Prime, SAP B1, Bitrix 24 CRM and Skill India. So moving ahead to today's topic, so now the speakers are here. The presentation will be conducted by Ms. Tejasri. So Tejasri, are you here? Yes, ma'am. Okay, and the live demonstration will be done by Ms. Pinaj. So Pinaj, are you here? Yes, ma'am. Okay, and the resource person, Mr. Bhagwati Dandaria. Sir, are you here? Okay, hearty welcome all of you. So I request Tejasri and Pinaj to move ahead with your presentation. Okay, ma'am. Kindly share the screen, sir. Okay, thank you. Hello everyone, myself Tejasri and I am here to represent the webinar on behalf of Rajlakshmi Solutions Private Limited. So here is our Rajlakshmi family. Welcomes to all of you. So today we are going to discuss about the outstanding management in Tally Prime. So moving ahead to our first slide, that is next slide please. Okay, ledger outstanding reports displays the details of outstanding receivables, opening amount, pending amount, due date and overdue days for the selected party. All the details entries recorded bill wise or without any bill references and the corresponding receipts entries recorded are displayed in this report. You can settle the outstanding amount from your party using the report. लेजर आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट में आपको सारे आउटस्टैंडिंग रिसीवेबल के ओपनिंग अमाउंट, पेंडिंग अमाउंट, ड्यू डेट और ओवरड्यू डेज भी पर्टिकुलर सिलेक्टेड पार्टी के देख सकते हो। आपके सारे सेल्स एंट्रीज जैसे कि बिल वाइज और विदाउट एनी रेफरेंस के एंट्रीज, उसके साथ जो आपने रिसिप्ट एंट्रीज किए हैं उसका रिपोर्ट भी आपको शो होगा और आप वो रिपोर्ट देख के बिल की आउटस्टैंडिंग सेटल कर सकते हो। नेक्स्ट स्लाइड इज Bill outstanding. The bill outstanding report displays the pending amount, due date, and the overdue days for all accounts maintained using the bill-wise option for the parties. If you have made a receipt entry against any of the parties, the pending amount will be updated accordingly until the due date, total due is settled. If you have specified a credit period for your parties or defined the due dates in the transaction, Tally Prime calculates the overdue details based on the date when you recorded the sales transactions. Bill outstanding report में आपको जो भी आपके bills wise option use करके अपने accounts और bill maintain किए हैं, वो सारे bills के pending amount, due date और overdue days party wise भी दिखेंगे। अगर आपने कोई bill के against receipt entry pass की है, तो उस pending amount आपको उसके according update होगी। अगर आपने क्रेडिट पीरियड पार्टी में मेंशन किया है या फिर ड्यू डेट ट्रांजैक्शंस में मेंशन किया है तो टैली प्राइम ओवरड्यू डिटेल्स के डेट के बेस पे कैलकुलेट करता है। नेक्स्ट स्लाइड ग्रुप आउटस्टैंडिंग द ग्रुप द रिपोर्ट हेल्प्स टू व्यू द ग्रुप वाइज आउटस्टैंडिंग डिटेल्स इंक्लूडिंग द डेबिट एंड क्रेडिट बैलेंसेस। यू कैन कॉन्फिगर द रिपोर्ट टू सी ओनली द ओवरड्यू बैलेंसेस एंड टेक नेसेसरी स्टेप्स टू रिकवर द ड्यू अमाउंट फ्रॉम पार्टीज। ये रिपोर्ट आपको हेल्प करेगा ग्रुप वाइज डिटेल्स के आउटस्टैंडिंग मैनेज करने को और डेबिट और क्रेडिट बैलेंस देखने के लिए।
आप प्राइम में कॉन्फिगर करके ओनली ओवरड्यू बैलेंस और ड्यू अमाउंट भी देख सकते हो, जिससे आपकी कुछ अमाउंट पार्टी से रिकवर हो सकती है। नेक्स्ट स्लाइड। सेंड ईमेल्स टू पार्टीज फॉर आउटस्टैंडिंग बिल्स। टू मैनेज द बिल्स और लेजर आउटस्टैंडिंग विद योर पार्टीज, यू कैन सेंड रिमाइंड लेटर्स और द रिपोर्ट डिटेल्स टू द पार्टीज एज नीडेड। Sending reminder letters helps in clearing due payments from the parties so that you can update your books on time. You can send reminder letters or the reports by using the email feature in Teleprime. तो जैसे कि bills और ledgers के outstanding manage करने के लिए आपको party में party को reminder letter tally से send करने का option दिया गया है। इससे आप आपके time due date payment clear कर सकते हो और help होगी कि आप email option use करके आपका time भी save कर सकते हो। So that's it from my side. I request to Ms. Pinaj to proceed ahead. Thank you. Thank you Tejashree for a nice presentation. Hello everyone, myself Pinaj Sheth, presenting live demonstration from Rajlakshmi Solutions. So first I will share my screen. Okay, now it's visible. So आज हमारा जो topic है वो outstanding management के regarding है. आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट देखने के लिए सबसे फर्स्ट और सिंपल मेथड ये है कि आप यहाँ गोटू में जाके सर्च कर सकते हो। यहाँ गोटू में जाने के बाद मैंने यहाँ पे रिसीवेबल सर्च किया तो हम रिसीवेबल एंड पेपर रिपोर्ट यहाँ पे शो हो रहा है। फर्स्ट हम बिल रिसीवेबल देखेंगे। अगर आप क्रेडिट पे सेल करते हैं तो आपके जो कस्टमर है उनसे आपको जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट लेना बाकी है वो आपको यहाँ पे शो होता है। इसे आप डिटेल व्यू में भी देख सकते हो। जैसे मेरे ये दो मैंने ये दो कस्टमर्स है, इनको मुझे कितना इनसे कितना आउटस्टैंडिंग लेना बाकी है ये हमें यहाँ पे शो हो रहा है। नीचे हमें पूरा टोटल अमाउंट दिखता है, ये कब ड्यू ऑन हुआ है या अगर ओवर ड्यू है तो वो डे वाइज भी हमें यहाँ पे शो होता है। इसी के राइट साइड में हमें ऑप्शन दिया गया है बिल्स पेबल का, तो आप सिंपल क्लिक से बिल पेबल भी यहाँ पे देख सकते हो। पेबल रिपोर्ट में अगर आप क्रेडिट पे परचेस करते हैं तो आपके जो पार्टीज है या सप्लायर है उन्हें आपको कितना अमाउंट देना बाकी है वो आपको यहाँ पे शो होगा। इसे आप डिटेल व्यू में भी देख सकते हो कि आपने कितना परचेस किया था और उसके अगेंस्ट में कितना आपने पेमेंट किया है और कितना पेंडिंग है, ये आपको टोटल यहाँ पे शो होता है। नेक्स्ट हम देख सकते हैं ग्रुप वाइज और लेजर वाइज आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट देखने के लिए। सेकेंड मेथड ये है कि आप गेटवे ऑफ टैली से डिस्प्ले मोर रिपोर्ट, यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट एंड आउटस्टैंडिंग। आउटस्टैंडिंग में रिसीवेबल और पेबल में हमने देखा है कि बिल वाइज हमें टोटल अमाउंट जितना पेंडिंग है वो दिखता है। नेक्स्ट हम देखेंगे लेजर्स। अभी यहाँ पे मुझे टैली में मेरे जो लेजर्स है वो दिख रहा है, इसमें डेटर्स क्रेडिटर्स सभी यहाँ पे अवेलेबल है। तो मैं फर्स्ट ये जो भैरवी बुक्स एंड स्टेशनरी इसका लेजर ओपन करती हूँ। तो ये मेरे कस्टमर है तो कितना अमाउंट बाकी है तो ये मैं लेजर वाइज पर्टिकुलर लेजर वाइज देख सकती हूँ। जैसे कि अभी इसका जो टोटल अमाउंट पेंडिंग है वो हमें यहाँ पे नीचे शो हो रहा है और इन्होंने जो स्टॉक आइटम लिया था वो भी दिख रहा है। हमें रिसिप्ट कितना हुआ था और कितना पेंडिंग है ये पूरा यहाँ पे हमें शो हो रहा है। इसी को आप क्लाइंट को मेल कर सकते हो। जैसे कि अभी मैं करंट स्क्रीन में प्रीव्यू यहाँ पे हमें दिख रहा है कि इनवाइस नंबर, फिर वो स्टॉक और कितना अमाउंट पेंडिंग है वो सब हमें दिख रहा है। इसे आप रिमाइंडर लेटर भी भेज सकते हो। उसके लिए आपको कॉन्फिगर में जाना है। कॉन्फिगर में जाने के बाद अपने को फर्स्ट ही ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है लेजर आउटस्टैंडिंग। सिंपली इस पे इंटर करने के बाद यहाँ पे हमें सेकंड ऑप्शन है रिमाइंडर लेटर। रिमाइंडर लेटर के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें पूछ रहा है कि डेट, तो हम ये डेट यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं क्योंकि कितना ड्यू डेट हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं ये एजिंग एनालिसिस के जरिए आप देख सकते हो। इसे सेव करने के बाद प्रीव्यू में हम देखेंगे तो ये इनको
रिमाइंडर लेटर का ऐसा मेल जाता है जिसमें हमारा सब्जेक्ट आउटस्टैंडिंग दिया गया है और बिल और उसका जो हमने डेट सेलेक्ट किया था एजिंग का, उस हिसाब से ये यहाँ पे दिख रहा है। अगर आपको ये जो यहाँ पे सब्जेक्ट और कैप्शन दिया गया है इसको अगर आप चेंज करना चाहते हैं या कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं तो यहीं पे अपने को कॉन्फ़िगरेशन में ऑप्शन है ये रिमाइंडर लेटर इन्फॉर्मेशन, तो इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन आपको ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड करके क्लाइंट को आपके भेज सकते हो। सेम इसी प्रोसेस से आप ग्रुप वाइज भी देख सकते हो, जैसे डेटर्स क्रेडिटर्स, अगर क्रेडिटर्स में आप जाते हैं तो आपको पूरा कितना अमाउंट पे करना है वो यहाँ पे दिख रहा है, और ग्रुप में अंदर जाके आप लेजर वाइज भी सेलेक्ट कर सकते हो कि लेजर वाइज हमारा कितना पेंडिंग है। अगर आपका कुछ वर्किंग चालू है और अचानक किसी क्लाइंट का कॉल आता है तो आपको उनको अगर उनका आउटस्टैंडिंग बताना है तो आप कैलकुलेटर का भी यूज कर सकते हो, क्योंकि टैली प्राइम का कैलकुलेटर ये स्मार्ट कैलकुलेटर है। इसमें कंट्रोल एन करने के बाद अगर आपका इसमें क्लाइंट है पूजा ट्रेडिंग का, तो मैं सिंपली यहाँ पे पूजा टाइप करके एंटर करती हूँ तो उसका जो यहाँ पे ओवरड्यू अपना बाकी है वो अमाउंट यहाँ पे शो हो रहा है। इसे आप क्रॉस चेक भी कर सकते हो, जैसे कि अभी डिस्प्ले मोर रिपोर्ट, स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट, आउटस्टैंडिंग, लेजर और ये पूजा ट्रेडिंग कंपनी, देखिए 13,548 यही अमाउंट हमें कैलकुलेटर में भी शो हुआ था। तो इससे आप इंस्टेंटली बता सकते हो किसी क्लाइंट का कितना ओवरड्यू है। ओवरड्यू ये ट्रैकिंग करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि आप जब भी इनवाइस बना रहे हो सेल परचेस कोई भी, तो उसमें ट्रैकिंग प्रॉपर से। फॉर एग्जाम्पल अभी हम एक फ्रेश यहाँ पे इनवाइस क्रिएट करेंगे सेल का, मैंने यहाँ पे रेफरेंस नंबर ले लिया। ये मेरे ये डेटर्स हैं, तो यहाँ पे लेने के बाद जब भी आप डेटर्स का लेजर बनाते हैं तो उसमें कंपलसरी अपने को ये जो मेंटेन बिल बाय बिल का ऑप्शन है इसे यस रखना। अगर आप यहाँ पे इसे यस रखते हो तो ये हमें रेफरेंस नंबर का वो ऑप्शन पूछता है, ट्रैकिंग प्रॉपर होता है। पार्टी लेजर लेने के बाद मैंने यहाँ पे सेल अकाउंट लिया है, ये सेल टैक्सेबल है, मैं यहाँ पे सेल टैक्सेबल सेलेक्ट करती हूँ। नेक्स्ट हम यहाँ पे स्टॉक लिया है ले लेते हैं, इसका क्वांटिटी नेक्स्ट अपना सीजीएसटी और एचजीएसटी आ जाएगा यहाँ पे। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि जब भी आप टाइप ऑफ रेफरेंस सेलेक्ट करें तो फर्स्ट टाइम हम इसे सेल कर रहे हैं तो यहाँ पे न्यू रेफरेंस लेना है, और यहाँ पे आप ड्यू डेट डाल सकते हो कि कितने डेज के अंदर में वो हमें पेमेंट करेंगे। तो मैं यहाँ पे 30 डेज सेलेक्ट करती हूँ। नेक्स्ट सेव करने के बाद अभी हम यहाँ आउटस्टैंडिंग में देखेंगे कि इसका इफेक्ट कहाँ पे जाता है। सो डिस्प्ले में मोर रिपोर्ट, ये स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट, आउटस्टैंडिंग एंड रिसीव, तो यहाँ पे ये पार्टी ऐड हो गई और इसका हमें आउटस्टैंडिंग यहाँ पे पेंडिंग अमाउंट 40,026 यहाँ पे दिख रहा है। तो इसके अगेंस्ट अगर वो क्लाइंट पेमेंट करते हैं तो हम इसको कैसे एडजस्ट कर सकते हैं वो देखेंगे। तो वाउचर्स में उन्होंने 1 जून को पेमेंट किया है तो ये अपना रिसिप्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैंने बैंक सेलेक्ट किया। नेक्स्ट आपको कंपनी सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे अगेंस्ट रेफरेंस लेना है। अगेंस्ट रेफरेंस लेने के बाद वो इनवाइस नंबर यहाँ पे सेलेक्ट करना है कौन सा इनवाइस है, और एंड ऑफ लिस्ट करके यहाँ पे अगर उन्होंने हाफ पेमेंट किया है तो आप वो भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे उन्होंने 30,000 ही पेमेंट किया है तो ये सेव करने के बाद अभी हम रिपोर्ट देखेंगे।
तो ये रिसीवेबल में हमें यहाँ पे शो हो रहा है कि हमने 26 मई को सेल किया था 48,000 का, और हमें रिसिप्ट हुआ है 1 जून को 30,000, तो अभी 80,000 ये पेंडिंग है, तो वो पेंडिंग अमाउंट हमें शो हो रहा है। इसके लिए आपको ट्रैकिंग करने के लिए बिल वाइज डिटेल को यस रखना है, और जब भी सेल या परचेज इनवाइस बना रहे तो उसमें ट्रैकिंग प्रॉपर से करना। तो अगर हम प्रॉपर से ट्रैकिंग करते हैं तो ही आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट में हमें डिटेल यहाँ पे शो होता है। आई होप ये सेशन आपको हेल्प करेगा आपके आउटस्टैंडिंग मैनेज करने के लिए रिपोर्ट। थैंक यू। थैंक यू तेजश्री एंड पिनाज फॉर योर प्रेजेंटेशन। सो नाउ इट्स अ टाइम फॉर ओवरव्यू ऑफ द टुडे सेशन। इट्स ओवर टू यू भगवती सर। Yeah, thank you, Anga. So myself is Bhagwati Tandaria. So today's session is outsourcing management. This is a major role of any of the organization. Because ultimately, fund flow is more important than all the overall business. So, जहाँ हमें फंड फ्लो के लिए हमें आउटसोर्सिंग बैलेंस एंड जो हमारी आउटसोर्सिंग है, दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट चैलेंज टू कलेक्ट आउटसोर्सिंग ऑन द टाइम। इन एनी ऑफ द क्रेडिट ऑर्गेनाइजेशन दे आर प्रोवाइडिंग द क्रेडिट सेल्स। ओके, तो हम जितने भी इनवॉइसेस बना रहे हैं आज के डेट में, जितने भी कस्टमर्स हैं, हमारे पास एक पर्टिकुलर बजट है, उस बजट के अगेंस्ट में हमने अपने बिजनेस को करना है कि उसके बेस पे हम कितना आउटसोर्सिंग मार्केट में दे सकते हैं, और उस आउटसोर्सिंग को हमें कितने साइकिल पे कितने टाइम में रिटर्न आ जाना चाहिए, या हम ये बोल सकते हैं कि हमें अपनी कैपिटल को कितने राउंड ट्रांजेक्शन हमने कितने करने चाहिए, कितने दिन पर हमारी कोई एक पर्टिकुलर साइकिल पूरी मूव होनी चाहिए। सो उसको मैनेज करने के लिए हमें कंप्लीट स्ट्रक्चर डिजाइन करना होता है ऑर्गेनाइजेशन में, जहां पर हम डिसाइड करते हैं कि हमें हमारे कस्टमर कौन से कैटेगरी में है। हम B2B में काम कर रहे हैं तो हमारे डीलर कौन सी कैटेगरी के हैं, किनका आउटसोर्सिंग कितने दिन में हमें रिकवर हो सकता है, और वहाँ प्रॉफिट मार्जिन क्या है, उसके बेस पर हम उसे क्रेडिट देते हैं। उस पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसको डिफाइन कर सकते हैं कि उसका लिमिटेशंस क्या होगा आउटसोर्सिंग का इन टर्म्स ऑफ द वैल्यू, और कितने दिन में वो पैसे हमें आ जाने चाहिए। जब हम इन चीजों को डिजाइन करेंगे तो इसके लिए टैली प्राइम काफी अच्छा सपोर्ट करेगा, जहां पर हम लेजर मास्टर में वो चीजों को डिफाइन कर सकते हैं। ये हमारा बेसिक फॉर्मूला है जहां हम अपने आउटसोर्सिंग मैनेजमेंट को स्टार्ट करते हैं। इसके बाद में जब हम उसको क्रेडिट लेना चालू करते हैं, क्योंकि एवरी टाइम डिसीजन मेकर इज नॉट ऑन द बिलिंग साइड, तो बिलिंग करने वाले लोग अलग होते हैं, डिसीजन मेकर अलग होते हैं, तो हमने जो लिमिट देके रखी है उससे ऊपर टैली आपको बिलिंग करने को नहीं देता है। तो दैट केस यू कैन नो जो एक्स्ट्रा ओवर लिमिट एक्सीड जो करने की जहां तक बात आती है वो नहीं होगा। बस आपका आउटसोर्सिंग लिमिट खत्म हो गया, यू हैव टू पे, देन वी कैन डू द बिलिंग। तो आपको डिसीजन मेकर को इन्वॉल्व होने की हर एक ट्रांजेक्शन में जरूरत नहीं है। इसके बाद में अगर मान लीजिए आउटसोर्सिंग उसी ओवर ड्यू हो गई, तो भी जो ऑपरेशन और बिलिंग के जो लोग हैं, बिलिंग डिपार्टमेंट, इमीडिएट बात कर सकता है कि सर आपकी आउटसोर्सिंग ओवर ड्यू हो गई, प्लीज आप इसको क्लियर करें ताकि वी कैन डू द बिलिंग। तो ओवरऑल इन सिनेरियो के कारण डिसीजन मेकर कैन पुट द हिज एफर्ट ऑन द बिजनेस ग्रोथ, एंड ऑपरेशन टीम विल डू द हिज वर्क वेरी स्मूथली विदाउट एनी कम्युनिकेशन विद द डिसीजन मेकर। जब इन चीजों को हम मैनेज कर लेते हैं तो फिर हमें डे टू डे हमें पता होना चाहिए कि मेरी आउटसोर्सिंग किस दिन किसके कितने ओवरड्यू है, इसके हिसाब से हमें फोरकास्टिंग मिल जाती है। तो वी कैन प्लान दैट कि आज की डेट में मेरा कितना पेमेंट आना है, कल कितना आएगा, और इसमें हम आगे के फ्यूचर भी हम प्लान कर सकते हैं कि मेरा कब कब कितना कैश फ्लो फंड फ्लो आ जाएगा। उसके बेस पे यू कैन ऑल्सो प्लान द योर सप्लायर पेमेंट्स एंड ऑल द स्टॉक्स। सो ये चीजों को
आपको आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट में, जैसा कि आपको हमारी टीम ने शोकेस किया है, तो आउटस्टैंडिंग टीम जो आप देख पा रहे हैं और रिपोर्ट, सभी रिपोर्ट्स को अपने हिसाब से फैच कर पा रहे हैं और उन सभी रिपोर्ट को अपने हिसाब से आप कॉन्फिगर करके सेव कर सकते हैं और एवरी डे यू कैन जस्ट क्लिक ऑन दैट रिपोर्ट, वो रिपोर्ट सामने खुलेगी, आपको क्लियरिटी आ जाएगी आज मुझे कितने लोगों को कॉल करना है और कितने पेमेंट के लिए कॉल करना है, कौन से बिल के लिए पेमेंट करना है, ये चीजें बहुत ट्रांसपेरेंसी के साथ में मैनेज होता है, जिससे आप अपने बिजनेस को बहुत स्मूथ और फंड को बहुत स्मूथ ढंग से मैनेज कर पाते हैं टाइम प्लान के अंदर। तो दिस इज ओवरऑल आइडिया और ये सभी फीचर एक अच्छी बात यह है कि आपके खुद के टैली में ही है, यू हैव नो नीड टू बाई एनी एडिशनल टूल्स लाइक कस्टमाइजेशन। इन सभी चीजों को कवर करने के लिए, कन्फिगर करने के लिए वी हैव अ गुड एक्सपर्ट टीम, आप हमारी टीम से कनेक्ट करें, उनके नंबर आपके चैटबॉट में अभी जून के चैटबॉट में नोट करें इमीडिएट। YouTube का वीडियो लिंक वहाँ पर है जो हमारा YouTube चैनल है, जहाँ पर हमारे हर टाइप के मॉड्यूल्स के हमने सेशन जो किए हैं सब रिकॉर्डेड है, आप YouTube चैनल को इमीडिएट सब्सक्राइब करें, आफ्टर दिस सेशन यू हैव नॉट यू कांट एक्सेस दैट लिंक, फिर आपको गूगल में जाके सर्च करना होगा। तो हमारा YouTube चैनल का नाम है राजलक्ष्मी वाली, आप उसको सब्सक्राइब करें ताकि जितने भी अपकमिंग वेबिनार आते हैं, ट्रेनिंग सेशन होते हैं, वो सबको आप आपको नोटिफिकेशन आते रहेंगे और आप उन सबको रेफर करते रहेंगे, जिससे आपका नॉलेज बढ़ेगा, जब आपका नॉलेज बढ़ेगा डेफिनेटली आप उसको इम्प्लीमेंट करेंगे अपने बिजनेस में और आपका बिजनेस काफ़ी स्मूथ हो जाएगा बिकॉज टैली प्लान इज ग्रेट फॉर दैट। तो दिस इज ओवरऑल आइडिया ऑफ द टुडे सेशन, जैसा कि यू नो दैट वेरी वेल, आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि राजलक्ष्मी के पास काफ़ी अच्छे सोल्यूशन हैं जो आपके बिजनेस ग्रोथ को आगे लेके जा सकते हैं, बिजनेस की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं, जो आपके प्री सेल्स मैनेजमेंट को मैनेज कर सकते हैं, एम्प्लॉई मैनेजमेंट कर सकते हैं, रिसोर्स मैनेजमेंट कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट कर सकते हैं, इंक्वायरी मैनेजमेंट कर सकते हैं, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कर सकते हैं। इसके लिए हमारे पास एक काफ़ी अच्छा कोलाबरेशन टूल्स है दैट कॉल्ड बिटट्रिक्स, आप उसके लिए भी हमसे बात कर सकते हैं। और योर डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट, टैली डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट्स वाई आज हम इस मंथ में, सितंबर मंथ में हम आपको एक स्पेशल ऑफर अनाउंसमेंट कर रहे हैं, जहां पर आप अपने डेटा को सिक्योर कर सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली व्हाटएवर यू आर डूइंग द ट्रांजैक्शन इन अ टैली वो एक डेटा बन रहा है, वो डेटा अगर सेफ नहीं है, वायरस से जो अगर आपका डैमेज हो गया, लाइट फ्रैक्शन लाइट अगर चली गई अचानक से, सिस्टम बंद हुआ, डेटा डैमेज हो गया, तो दिस इज अ बिग चैलेंज फॉर यू। तो पीस ऑफ माइंड के लिए यू हैव टू बाई द ऑटो बैकअप मॉड्यूल्स, तो आप हमारी टीम के साथ कनेक्ट कीजिए, यू सब्सक्राइब ऑटो बैकअप मॉड्यूल्स, आप उसका डेमो देखिए, ट्रायल देखिए, देन यू कैन डिसाइड एंड यू कैन मेक द राइट डिसीजन टू परचेज द ऑटो बैकअप। तो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड टुडे एंड अंघा इज ओवर टू यू, प्रोसीड फॉर नाउ, थैंक यू। ओके, थैंक यू सो मच सर। So soon this session will be uploaded in our YouTube channel, so be connected to the social media. So thank you so much. So now we'll wind up this session. Thank you everyone.